आह्लाद जी, पिकअप द कॉल। आह्लाद जी, कोई आपको याद कर रहा है, आपसे बात करना है, तो आपको कॉल किया है। प्लीज़ कॉल उठाएं आह्लाद जी। आह्लाद जी, किसी ने आपको दिल से कॉल किया है, आपसे बात करना चाहता है, आपको एक बार नहीं बार बार कॉल किए जा रहा है। आह्लाद जी, थोड़ा सा टाइम निकाल कर प्लीज़ उससे कॉल पे बात करें। आह्लाद जी, पिकअप द कॉल।